सर इनकी मिल्क लाइन की पहचान सर एक तो चमड़ी पतली होती है। अच्छा, जो गाय हाँ, दूध देने वाली दूध होती है। देने वाली है, ठीक है। चमड़ी पतली होती है। सो एक सर देखो मिल्क की वेन अच्छी उभरी हुई होगी, अडर पूरा विकसित होगा। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, मिल्क वेन पूरी उभरी हुई होगी जी, और जी। अडर पूरा विकसित होगा। देखो सर हमारी गाय को अच्छा, ठीक है। पूरा इसको गाय को इधर लेकर के आए, थोड़ा सा दिखा देते हैं हम अपने किसान भाइयों को। ये देखिए भाई, जो हम यहाँ पर किसान भाई के पास आए हैं, गुजरात में आपको लेकर के आए हैं। और जो आप जानते हो कि गिर गौ माता जो है वो सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गौ माताओं में हमारी गिर गौ माता का नाम है। जैसे पूरा साइकिल बना के, हाँ। ऐसे यूट्यूब पे वीडियो देख के कि 5 लाख कमा रहा हूँ, 10 लाख कमा रहा हूँ, वो उस हिसाब से ना करे। हाँ हाँ हाँ, उसमें फिर घाटा होता है बाद उसमें में। फिर अपन पैसे भी लगा देते हैं जी, और जी, लास्ट में फार्म भी बंद करना पड़ता है।